एवं अंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष एक बड़ खबर सामना को आसी बर्तमान सूचना मिली राज्य को आसूची आउ एक लघुचाप आसंता 8 तारिख उत्तर पूर्व बंगोपसागर सृष्टि हो पारे एक घूर्णिबलय यह प्रभाव में राज्य में पुणी प्रबल वर्षार आशंका कर अलर्ट रुहतु तेज आगे ओडिशा के सब जिला को अधिक अधिक मात्रा वर्षा रही सब जिला को बिजुली घड़घड़ी नहीं सतर्क सूचना जारी कर भिडियो संपूर्ण अपडेट जाना बास्ता पूर्व भिडियो गोटे लाइक करूँ सांग सहित भिडियो को बहुमात्रा सेयार करूँ आपने जदि आम चैनल पर नुआ प्रथम थर भिडियो को देखुंत आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर आसुवा बेल चिन्ह को दबाई रखिए और केउ जिलार भिडियो देखुंत कमेंट माध्यम निहाती जनइबे। तो बर्तमान सूचना मिली आसूची एक लघुचाप प्रबल क्षेत्रीय वर्षा आसंता अगस्ट 8 तारिख उत्तर पूर्व बंगोपसागर सृष्टि हो पारे एक घूर्णिबलय ए घूर्णिबलयटी 10 तारिख बेलू यह उत्तर पूर्व बंगोपसागर केन्द्रीभूत हो लघुचाप रूप नहीं पारे बोली पूर्वानुमान कर पाणीपाग केन्द्र। यह प्रभाव में संभाव्य घूर्णिबलय प्रभाव आसंता 9 तारिख राज्य में वर्षार परिमाण वृद्धि पाइपे उपकूल ओडिशा बर्तमान सुधा घड़घड़ी सहित वर्षा संभावना रही है किसी स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा जारी रही दक्षिण पश्चिम दिगर पवन प्रभावित होती किसी स्थान में हालुकार मध्यम धरण वर्षा सहित घड़घड़ी यह प्रभाव में संभाव्य घूर्णिबलय प्रभाव आसंता 9 तारिख राज्य में वर्षार परिमाण वृद्धि पाइपे उपकूल ओडिशा बर्तमान सुधा घड़घड़ी सहित वर्षा संभावना रही है किसी स्थान में घड़घड़ी सहित वर्षा जारी रही दक्षिण पश्चिम दिगर पवन प्रभावित होती किसी स्थान में हालुकार मध्यम धरण वर्षा सहित घड़घड़ी संभावना रही है। आज पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष 21 जिला को सतर्क सूचना जारी कर प्रबल वर्षा बिजुली घड़घड़ी को दृष्टि रखी आसंता सप्ताह पर्यंत मत्स्यजीवी और समुद्र उपकूलवर्ती लोक समुद्र भितर न जावाक बारण कर बासित थे आज संपूर्ण पाणीपाग खबर। तेज दर्शक बंधु जदि आप प्रतिदिन पाणीपाग रिलेटेड वीडियो देखा चाहते आम सहित जोड़ी रुहतु वीडियो को बहुमात्रा लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करूँ जहाँफल पाणीपागर सठिक सूचना आप गोटे चैनल माध्यम पाइपर। रोचे जय जगन्नाथ।